क्या आप लोगों ने कभी इमेजिन किया है कि स्पेस की आवाज कैसी होती होगी? पहली बात तो अंतरिक्ष पूरी तरह से शांत होता है और यहाँ कोई हवा मौजूद नहीं है, क्योंकि अंतरिक्ष एक वैक्यूम है और ध्वनि तरंगें वैक्यूम के माध्यम से यात्रा नहीं कर सकती है। लेकिन फिर भी अंतरिक्ष में मौजूद रेडियो वेव से वस्तुओं की आवाज को सुना जा सकता है और वैज्ञानिकों ने इसी तरह दूसरे प्लैनेट से आने वाले रेडियो वेव्स को साउंड वेव्स में कन्वर्ट किया है।